अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे 73 बाइक की फ्रंट गिराड़ी की आवाज़ कैसे ख़त्म करें। यानी आगे वाली गाड़ी आवाज़ करती है उसकी आवाज़ कैसे ख़त्म करें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले गियर लीवर खोलेंगे जिसका बोल्ट होता है 10 mm का। उसके बाद खोलेंगे मैग्नेट कवर जिसके बोल्ट होते हैं 8 mm के। ये हमने खोल लिया। सबसे पहले बैक में लगाएंगे एक गियर, पहला गियर। उसके बाद खोलेंगे फ्रंट गिराड़ी। फ्रंट गिराड़ी के बोल्ट होते हैं 10 mm के, दो लगे होते हैं। ये खोल के पुरानी गिराड़ी वही वाली जो है उसको उल्टा करके लगाना है, उल्टा निकाल के साइड चेंज करनी है। साइड चेंज करने के बाद दोबारा पैक करना है। इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी क्योंकि उसके दांत घिस जाते हैं, इसीलिए उसको साइड चेंज करनी चाहिए फ्रंट गिराड़ी के। दोबारा इसके बोल्ट टाइट करेंगे। ये हमने पैक कर ली, इसकी साइज चेंज कर ली गिरारी की। दोबारा लगा दिया मैग्नेट कवर। अभी लगाएंगे गियर लीवर। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए विजिट करें नेवी नेक्स्ट 4। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।